हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। गाइस, मेरे क्या थोड़ी आवाज़ बैठ गई अभी। गाइस, यहाँ पे देखो कितना डॉग है आज। एक एक दो तीन चार 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16। हाँ, कितना क्यूट है ना ये। वाह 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 वाह। ये इसका भाई, ये दोनों भाई भाई हैं। हाँ, विस्की ना ये बहुत ज़्यादा क्यूट है। ये और एक भी आ गया। कुछ वाह कुछ वाह कुछ वाह। मैं इसको एक बॉन देता हूँ। ओए ओए, रोमी ने बॉन ले ली। ए नो, ऑस्कर नहीं ले ली। तुम दोनों क्या कर रहे हो इधर? नो है खुशी। इसको देखो, ये कहाँ चढ़ा है। रख। नो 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 नो, नीचे नहीं आना। तो कितने क्यूट है ये उनको देख रहा है, ये इसको देख रहा है। वन ले वन, ये ले वन, ये होशियार है। वन ले ली। जोई जोई जो ये कितना अमेजिंग लगता है इसका एक कान नहीं है तो कितना फनी लगता है क्या ये। खतरनाक होगा ना। अब काफी देखते हैं इसके उसकी हाथ ही नहीं आ रहा। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय। अब कल मिलते हैं न्यू ब्लॉग के साथ। ओके गाइस, बाय।